दोस्तों, हम आज आपको जिस सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं उसका नाम है कफगुल। कफगुल सिरप नई व पुरानी तकलीफ़ जैसे खुश्क तथा कफदार खांसी व नज़ला में पूर्ण रूप से आराम पहुंचाता है। कफगुल श्वास की नलियों को साफ करता है। कफगुल खुश्क तथा कफदार खांसी दोनों में आराम पहुंचाता है। कफगुल गले की खराश को ख़त्म करता है। कफगुल पूर्ण रूप से आयुर्वेदिक दवाई है। इसके सेवन से रोगी पर कोई प्रतिकूल प्रभाव भी नहीं पड़ता है। यह पूर्ण रूप से आयुर्वेदिक दवाई है। कफगुल शुगर रोगी के लिए भी बहुत असरदार दवाई है, क्योंकि इसको शुगर रोगी को ध्यान में रखकर ही बनाया गया है। दोस्तों, मुझे 3-4 महीने से नज़ला व खांसी रहती थी, लेकिन जब से मैंने कफगुल का सेवन किया है, मेरा नज़ला पूर्ण रूप से ख़त्म हो गया है और खांसी व ज़ुकाम तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए हैं। इसका सेवन सुबह और शाम दोनों वक्त 2-2 चम्मच हल्के गर्म पानी के साथ किया जाना चाहिए। दोस्तों, मेरी आपको राय है, अगर आपको भी पुराना नज़ला, खांसी या ज़ुकाम रहता है तो कफगुल का सेवन प्रतिदिन सुबह या शाम दोनों टाइम हल्के गर्म पानी के साथ करें। मेरा दावा है कि आपका नज़ला व खांसी पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हम आपके लिए आगे भी अच्छी वीडियो लाते रहें। थैंक यू दोस्तों।